एक हरा तोता और उसका बच्चा सूनी जमीन पर नीम का बीज बोते हैं। हर दिन वे उसे पानी देते हैं, पत्ते साफ करते हैं, धूप से बचाते हैं। धीरे धीरे बीज से बड़ा नीम का पेड़ बन जाता है। पेड़ पर वे घोंसला बनाते हैं और वहीं रहने लगते हैं। एक दिन तेज तूफान आता है, पेड़ गिर जाता है और घोंसला टूट जाता है। तोता शांत बैठा है, बच्चा पास आकर चुपचाप बैठ जाता है। अगली सुबह पेड़ की टूटी जमीन से एक नई हरी कोंपल निकलती है। बच्चा चहचहाता है, तोता धीरे से मुस्कुराता है। अब दोनों फिर से नया पेड़ उगाने में जुट जाते हैं। लेकिन तोता फिर भी रोने लगता है क्योंकि किसी ने लायक नहीं किया था।